हेलो दोस्तों, क्या हाल है? खुश हो दोस्तों। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैरियत से होंगे और भाई को दुआ में याद रखते होंगे। दोस्तों आज कंट्रोलर आया है, यूएसबी पोर्ट ख़राब है इसकी चार्जिंग की वाली। तो आज इस पोर्ट बनाते हैं इसमें। देखो ऑलरेडी अभी इसके वोल्ट नहीं आ रहे, बिल्कुल ज़ीरो वोल्टेज है। ठीक है, तो इसको आज बनाते हैं। इसमें अमूमन जो फॉल्ट होते हैं छोटे बड़े सारे मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अभी इसको ओपन कर लेते हैं। जो नट लगे हुए हैं ये भी खोल लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इसमें अमूमन चार्जिंग के लिए एक आईसी लगी होती है। ये आईसी देखो इसमें फटी हुई है, तो ये आईसी अपन इसमें ओपन कर लेंगे। यहाँ पे एक रेगुलेटर सर्किट लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये रेगुलेटर सर्किट लगाएंगे। ये मार्केट से इजीली मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, 100-150 का मिलता है। ये मार्केट से इजीली लगाता है। हर मार्केट का अपनी जगह पे रेट होते हैं। कहीं से 80 का, कहीं से 90 का, कहीं से 100 का, कहीं से 120 का, इस रेट से मिलेगा। तो आप ये मार्केट से परचेज़ करके 3 तारे लगा के यूएसबी पोर्ट वापसी रिपेयर कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इसको प्लस माइनस इन देने 5 वोल्ट से लेकर 15 वोल्ट देने इसको। तो ये आउटपुट वोल्ट यहाँ पे फ़िल्टर लगे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, आउटपुट पे यहाँ पे 12 वोल्ट आएंगे। जैसे बैटरी से कनेक्ट करोगे तो 12 वोल्ट आएंगे। तो 12 वोल्ट मैंने यहाँ से कनेक्ट कर लिया। अभी एक तार अपन यूएसबी की माइनस वैसे कनेक्ट होती है डायरेक्ट, प्लस वाली उठा के प्लस में दे देंगे। ठीक है, यूएसबी की प्लस में यहाँ पे फ़िल्टर लगा हुआ है, तो इस फ़िल्टर पे लगा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अपना ये कंट्रोलर रेडी हो चुका है। ठीक है, तो अभी ये अपन यहाँ से डबल टेप लगा के चिपका लेंगे। ठीक है, फिर वापसी अपन कर देंगे इसको फिट। ठीक है दोस्तों, बेहतरीन तरीके से अभी कंट्रोलर रिपेयर हो जाता है ईजी तरीके से। हर दोस्त घर पे कर सकता है, कोई भी मुश्किल नहीं है। ठीक है दोस्तों, फिर भी मैं आप दोस्तों को इसकी कनेक्शन बता देता हूँ। इसमें प्लस माइनस। ठीक है दोस्तों, ये मैंने यहाँ से दिया है और यहाँ से मैंने 5 वोल्ट कनेक्ट करके, ठीक है, इसकी पोर्ट जो 5 वोल्ट दिए हैं इसमें पोर्ट में, यूएसबी पोर्ट में। तो अपना ये यूएसबी रेडी हो चुकी है अपनी। ठीक है दोस्तों, और आईसी ओपन कर देनी है अपन को। ठीक है, तो अभी आप दोस्तों को चेक भी करा देता हूँ। तो इसको डबल टेप लगा लेंगे ताकि टचिंग वगैरह ना हो और ये चिपक भी जाए अपन। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे चिपका लेंगे इसको। इसके बैक छोटा सर्किट होता है, इजीली हर जगह पे फिट आ जाता है। तो अभी चिपक जाएगा। ये हीट होता नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये हीट भी नहीं होता है, परफेक्ट सर्किट है। अभी चाइना ने बड़ी मुश्किल आसान कर दी है। ठीक है दोस्तों, तो अभी अपन कनेक्ट कर लेंगे 12 वोल्ट से। मैं सप्लाई की तार लगा रहा हूँ, तो सप्लाई से कनेक्ट करके मैं छोटी बड़ी चीज़ें इन्वर्टर कंट्रोलर सप्लाई से बनाता हूँ ताकि इसमें कोई शॉर्टेज वगैरह हो तो अपने इतना नुकसान ना हो। तो अभी इसके वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी देखो पहले इसके वोल्ट नहीं आ रहे थे यूएसबी के, तो अभी आप दोस्तों को सामने में चेक करता हूँ इसके वोल्टेज। ठीक है, तो यूएसबी पोर्ट पे 5 वोल्ट आने चाहिए। ठीक है दोस्तों, 4, 5, 6 आ रहे हैं, सही है, ओके आ रहे हैं। तो अभी अपना यूएसबी चार्ज ओके करेगा। तो आप दोस्तों को चार्जर भी लगा के चेक कराता हूँ, मोबाइल चार्जर। ठीक है दोस्तों, तो देखो बेहतरीन तरीके से मैंने फिट कर लिया है, ओके हो गया। तो अभी आप दोस्तों को मोबाइल चार्ज लगा के चेक कराता हूँ। पहले मैं इसकी कनेक्ट कर लूँ तारें। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये देखो मोबाइल कनेक्ट कर रहा है बिल्कुल ओके। ये मैंने निकाल ली। ठीक है, तो अभी वापसी लगा रहा हूँ, ये लगा दी, ओके हो गया, चल रहा है। ठीक है दोस्तों, मोबाइल बैटरी इसकी वर्क कर रही है। ठीक है, तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना, दोस्तों शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना, भाई को दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़।